हेलो गाइस, आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो टेंट का सेटअप तो हो चुका है। इसके बाद बारी है कैंपिंग के मेन पार्ट। जो मेन पार्ट है कैंपिंग का वो है कुकिंग। तो कुकिंग का सेटअप भी जमा लिया है लगभग, लेकिन उससे पहले मैं आपको और यहाँ का खूबसूरत नज़ारा दिखाता हूँ। और आपको वीडियो में अगर नज़र आ रहा हो तो यहाँ पर पूरी धुंध छाई हुई, कोहरा आया हुआ है और अभी टाइम ज़्यादा नहीं हुआ है, 6 बजे हैं। लेकिन 6 बजे आपको लगेगा कि पूरा धुंध छाया हुआ, कुछ दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा।